Hello students, good morning. Now welcome to English class. तो आज हम फोनिक पिक्चर बुक में कौन सा अल्फ़ाबेट रीड करने वाले हैं? लेटर P. P says पा. P says पा. तो आज हम ये रीड करेंगे, ठीक है? P for पिलो. पिलो क्या होता है? तकिया. ओके. P for पैरट. पैरट क्या होता है? तोता. P for पेंसिल. पेंसिल से आप काम करते हो ना, तो P for पेंसिल. P for पियानो. पियानो बजाते हैं ना, म्यूजिक सुनते हैं ना सभी, बहुत अच्छा म्यूजिक होता है ना इसका. P for पेन. पेन से भी हम लिखते हैं. चलो बच्चों, इसको हम फोनिक में कैसे पढ़ेंगे पी अल्फ़ाबेट को? तो चलो पढ़ते हैं. आइए. P for पिलो एंड P for पैरट. पा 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 पा. P for पेंसिल. P for पियानो एंड P for पेन. पा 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 पा. ठीक है बच्चों, आप सभी ने इसी तरीके से रीड करना है घर पे. ओके, थैंक यू.